हेलो दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत है आप सबका आपके अपने यूट्यूब चैनल जाफराबादी बफेलो ऑफ गुजरात में। दोस्तों, आप जो ये दूसरे ब्यात की पाड़ी देख रहे हो वो भी 15 दिन की जनेली है। 15 दिन की जनेली के अंदर हाजिर में उसको 18 लीटर दूध है। तो दोस्तों, ऐसी ही शानदार जाफराबादी बफेलो खरीदने के लिए आप हमारा संपर्क कर सकते हो। डायरेक्ट गुजरात से भैंस खरीदने के लिए आप हमारा संपर्क कर सकते हो।